अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मिस्टर सखावत यूट्यूब चैनल च दोस्तों अज असां मोटर ठीक करनी है। फॉल्ट नवाया है कि स्टार्टिंग इहदी सड़ी हुई है दोस्तों, इहदी स्टार्टिंग सड़ी है। अज असां स्टार्टिंग इहदी ठीक करनी है। असां तार इस च नवी पानी है दोस्तों। इहदे 4 कोयल ने, 1 तो 6 की पेची इहदी। दूसरी साइड तो मैं तुहानूं विखाना वा मुकम्मल सड़ चुकी है, यानी एन कोई ऐसा मसला है कि इसमें कोई ना किधरे जाम रही है या रुकी रही है या इस कोई लोड पिया रहा है, यह रिड़ी नहीं है जिस वजह तो नुकसान होया है दोस्तों। क्योंकि स्टार्टिंग जी मोटर होंगी है एक इन्हें सिर्फ धक्का देना मोटर में, एक आसरा करना वे, आसरा करके इन्हें छड़ देना होंगे, फिर स्टार्टिंग का कोई काम नहीं होंदा है कि जो क्लच लग गया इसका फिर कोई काम नहीं है। साढ़ा एक कोयल रह गया, मैं तीनों कोयल कट ले ने, मैं सिर्फ बाहर ही कट देना होना। यह दूसरी साइड आ गई, इधरों मैं बाहर कट देना दोस्तों। अमूमन है उस टाइम सड़ती है या जिस टाइम मिसाल तो बिजली लो आ रही है, कट आ रही है, मोटर अगे स्टार्टिंग नहीं आने ली है, एक जगह रुकी रही है, मोटर बंद नहीं हो सकी है, इस वजह तो सड़ सकती है, या इस कोई लोड पे है टुरी नहीं है जिस वजह तो सड़ सकती है। तो मैं कोयल बाहर कढ़ लवां, बड़े ध्यान मैं कोयल बाहर कढ़ देने कि साड़ा रनिंग वाला कोई कोयल खराब ना हो, क्योंकि साड़ी रनिंग बिल्कुल ठीक है। मोटर जिस टाइम इस धक्का देने तो मोटर टुर पैंदी है, चल पैंदी मोटर, रनिंग इहदी बिल्कुल ठीक काम कर रही है, सिर्फ इसनों स्टार्टिंग का मसला आ रहा है दोस्तों। मैं चौवें कोयल बाहर कढ़ लेने तो असी इहदे हुण टर्नां भी गिननियां ने दोस्तों। अस जिहड़े टर्नां है ने अस मुकम्मल गिन के ते सेम टू सेम जिन्नियां टर्नां है ने अस इन्नियां वापस इस च पाणियां भी ने दोस्तों। 1 तो 6 की पिच विच यह मोटर बनी है। यह टर्नां अस एक एक करके तारां सारियां गिननियां ने दोस्तों। यह 85 टर्नां ने, यानी 85 तारां ने। अस 4 इहदे जिहड़े कोयल बनाने, अस 85 तारां दे कोयल बनाने ने दोस्तों। इहदे विच मैं पेपर पा लिया वे, 10 नंबर मैं पेपर पाया इस च, बिल्कुल अच्छी तरह साफ करके मैं पेपर पाया वे। यह साढ़े कोयल तैयार हो गए हैं। अस चौवें कोयल इस च पाने ने। एक कोयल विच 85 टर्नां ने, यानी एक असी गिणिए तो 85 बननियां ने। एक साढ़ा कोयल पै गया वे, असीं अगला कोयल ही पाने। ये वेल उरली साइड कोयल निकले, यानी राइट साइड अस राइट वाल इन करना वे। अगर राइट वाल साढ़ा आउट होया तो अस राइट वाल इन करना वे। अगला जिहड़ा साढ़ा कोयल होना अस राइट वाल इन करना वे। अगर साढ़ा लैफ्ट वाल साढ़ा आउट होया तो अस लैफ्ट वाल इन करना वे। है दोस्तों इस विच हर कोयल च यह हिसाब करना होंदा वे दोस्तों। असीं हुण यही कोयल पाने, कोयल पा के तो फिर असीं अगे चलने दोस्तों। अगर वीडियो तुहानूं अच्छी लगे तो लाइक जरूर करियो, ते नाल चैनल ने भी सबक्राइब जरूर करियो, ताकि मैं जिहड़ी भी वीडियो कोई बनावां तुहाडे वास्ते ते तुसीं उहनूं जल्दी वेख सको दोस्तों। वीडियो नूं मुकम्मल वाच करियो दोस्तों। साढ़े कोयल पै गए ने, साढ़े 2 कोयल पै गए ने मुकम्मल। इस पेपर लाने, पेपर ला के फिर असीं अगला कोयल पाने अस पेपर ला दिता विच। साढ़े 2 कोयल सिर्फ रह गए ने। साढ़े 3 कोयल पै चुके हैं, साढ़ा आखिरी कोयल है। अस आखिरी कोयल पा के फिर असीं तुहानूं 2 टर्नां साढ़े 2 पॉइंट बाहर निकले ने, तुहानूं वो भी विखाने पॉइंट जिहड़े साढ़े 2 पॉइंट बाहर निकल आए ने। साढ़ा एक कोयल पै गया वेल दोस्तों। साढ़े एक कोयल 3 चौवें साढ़े कोयल पै गए। ऐसे 2 कनैक्शन साढ़े बाहर आ गए ने, जिन्हें विच एक असां कनैक्शन क्लच प्लेट नाल लाना वे, एक साढ़ा कनैक्शन बाहर चला जाना वे। रनिंग दी तार नाल एक दा कनैक्शन हो जाना है। यह साढ़ा इन होया, इधर साढ़ा आउट हो गया वे। फिर अस जिहड़ा आउट है उस उरली साइड अस इन कर दिता वे, यानी लैफ्ट वाल वोट है तो अस लैफ्ट वाल इन करना वे, राइट वाल वोट होया तो राइट वाल अस इन करना वे। यह दोस्तों सारे कोयल ऐसे रनिंग भी इस तरह ही करनी है, स्टार्टिंग भी इस तरह ही करनी है। ऐसे दोस्तों बाहर निकल आई कोयल। ऐसे 2 सिर्फ कोयल रह गए ने। अस सिर्फ एक असां स्टार्टिंग एक असां रनिंग नाल लानी है, एक असां क्लच प्लेट नाल लानी है। एक क्लच प्लेट जिहड़ी आउटपुट होनी है वो साढ़े डायरैक्ट स्टार्टिंग कैपेसिटर चली जानी है। मैं जरा पेपर लाना वा, मैं इस स्लीप चाढ़ ली है। स्लीप चाढ़ के ए साड़ी होगी स्टार्टिंग वाली, नहीं है स्टार्टिंग ए साड़ी होगी क्लच प्लेट की। अस क्लच प्लेट नाल लानी होंदी है इस नाल। दोस्तों क्लच प्लेट उरली साइड लग जाए भाई परली साइड लग जाए, जिधर मर्जी लग जाए, कोई मसला नहीं है। यह साड़ी क्लच प्लेट है, कड़ी एक साइड अस इत्थों तार लानी है, एक जी दूजी साइड होनी है साड़ी वो स्टार्टिंग कैपेसिटर होनी है, उधर स्टार्टिंग कैपेसिटर नाल लानी है। यह दोस्तों साड़ी बाहर निकल गई है। यह अस रनिंग नाल किसी एक रनिंग नाल अस तार जोड़ देनी है। जिसे रनिंग के 2 कोयल 2 टर्नां बाहर निकले, एक टर्न अस जोड़ देनी है।
एक स्टार्टिंग दी एक रनिंग दी, दोवें तारां जुड़ियां। अगर असी चक्कर चेंज करना चाहिए असी वो सिर्फ स्टार्टिंग वाली साइड चेंज करके असी मोटर का चक्कर चेंज कर सकते हैं। दोस्तों फिट हो गई है साड़ी मोटर। अस वार्निश फुर्निश ला के पेपर ला के क्लीयर सुका के लैंदी अस उन्होंने फिट करना में फिट करके तुहानूं चेक कराने फिर कि मोटर कैसी चली है। ਇਹ तो साढ़े कनैक्शन हो गए ने, ਇਹ साढ़े दो सिर्फ कनैक्शन साढ़े बाहर निकले ने, ਇਹ दो स्टार्टिंग कैपेसिटर दे ने। ਇਹ तो साढ़े एक नीली तार निकली है, उधर पर नीली तार निकली है, ਇਹ साड़ी नीली तार बाहर आ गई है। ਇਹ साड़ी स्टार्टिंग कैपेसिटर दी है, यानी ਇਹ साड़ी किहड़ी क्लच, ਇਹ दो तारां साड़ी क्लच प्लेटां दे ने, ਇਹ दो कैपेसिटर दी ने, ਇਹ दो स्टार्टिंग कैपेसिटर दी ने, जे दो साड़ी उरलियां ने, ਇਹ साड़ियां क्लच प्लेट दी ने, जिहड़ी अस क्लच प्लेट नाल लाणियां ने। ਇਹ साड़ी बाहर निकली है, एक जी एक और स्टार्टिंग कैपेसिटर लगी वो साड़ी बाहर निकली है। अस एक ना स्टार्टिंग की तो रनिंग की तार लानी है, एक नाल अस रनिंग की तो कैपेसिटर की तार लानी है। जो स्टार्टिंग कैपेसिटर है साड़ी दोनों साइड दो तार होनियां ने, सिर्फ फर्क इन्ना में एक नाल कैपेसिटर की तार है एक नाल रनिंग की है। यह दोस्तों फिट होके आ गई है, फिट कर दी है। यह स्टार्टिंग कैपेसिटर भी ला दिता है, जोड़ा इस पहला कैपेसिटर लगे से खराब हो गया, यानी पहला लैग गए ने तो वह खराब चली नहीं है, तो कैपेसिटर खराब हो गया, जी नहीं है अगे ने स्टार्टिंग नहीं मननी है। अस नवा कैपेसिटर लाया वे, स्टार्टिंग ने मन ली है, असी हम चेक कराने स्टार्टिंग 80 110 की वैल्यू हो, क्योंकि अद्धी मोटर 80 110 तक कैपेसिटर लगता है। दोस्तों साड़ी दो तारा ने, साड़ियाँ दो ने स्टार्टिंग रनिंग, एक स्टार्टिंग दी एक रनिंग दी, एक तो साड़ी एक कैपेसिटर दी है तो एक साड़ी रनिंग दी है। कैपेसिटर लगी एक रनिंग दी लगी, इधर साड़ी स्टार्टिंग दी तो रनिंग दी तार है। असी उन्हें फिट करने, फिट करके फिर असी चेक कराने कि साड़ी मोटर चाहे धक्का लिया कि नहीं लिया। है मैं स्विच लाने लगा मैं दोस्तों। है दोस्तों साड़ी मोटर चल गई है, मोटर साड़ी फिट हो गई है दोस्तों, मोटर चालू हो गई है। फिर दोबारा चेक कराने दोस्तों साड़ी मोटर चालू हो गई है, क्लच प्लेट की आवाज़ आ रही है, क्लच कम कर रहे हैं, ठीक काम कर रहे हैं। ओके दोस्तों वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर ज़रूर करें। खुदा हाफिज़।